ਬਲੌਗ 'ਚ ਵੀ ਦੱਸੋ ਸੁਬਾਹ ਦਾ ਹਰ ਸ਼ੈ ਕਦੀ ਕਿਸੇ ਦੇ ਕਮਰੇ 'ਚ ਬੂਟ ਮੰਗਣ ਜਾ ਰਿਹਾ ਆਹੋ ਕਦੀ ਕਿਸੇ ਦੇ ਕਮਰੇ 'ਚ ਬਨੈਣ ਮੰਗਣ ਜਾ ਰਿਹਾ बाबू सर टॉप पे आए हुए हैं, यहाँ की ब्यूटी देख रहे हैं, बर्फ में घूम रहे हैं, व्यूज फोटो शूट ये हो रहा है। कुर्बान भाई क्या बना रहे हैं आप? भालू बना रहे हैं क्या यार सारा खराब कर रहे हो ये हमने बोटें उतरवा ली हैं, पहले ये रख के जा रहे थे, तभी उतरवाई हैं। इनको करवाते हैं राफ्टिंग और फिर जो है आगे जाके जो भी सीन बनेगा। ओए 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 बोन फायर वाली स्टार्ट होगी भाई। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू अनदर व्लॉग। तो क्या हाल चाल, उम्मीद करता हूँ सब लोग खैर खैरियत से होंगे। सबसे पहले तो मेरी तरफ से सबको गुड मॉर्निंग। तो रात को आप लोगों ने होटल देखा था, अभी आपको फिर से दिखा दें। हाय हाय हाय, यहाँ पे हम रुके में, ये व्यू है और गाड़ी हमारी रेडी हो गई। ये हमारे चूहा साहब तैयार हो गए माशाल्लाह से, तैयार हो के भी चूहे ही लग रहे ये हमेशा लड़ते रहते हैं और लोगों से मांग के चीज़ें। अभी भी मेरी मांगे मेरी बबले खा रहा यार, या की बंदा है। दूजा मलक साहब एक ट्राउजर लैके आए, शर्टा नहीं लै गया, ਇਹਦਾ ਕੀ ਇਲਾਜ ਕਰੇ ਬੰਦਾ। ਉੱਤੇ ਚੱਲਾ ਹੁਣ तो चुटके स्पार गए होते ਤੁਸੀਂ ਸਾਰ ਰਹਿਣਾ भाई मैं तो लेके ਆਪਣੇ ਸਾਹਮਣੇ ਤਰਿੰਦ मैं आपके सामने अब जल्दी आया हूं मैं ब्लॉग 'ਚ ਵੀ ਦੱਸੋ ਸੁਬਾਹ ਦਾ ਹਰ ਸ਼ੈ ਕਦੀ ਕਿਸੇ ਦੇ ਕਮਰੇ 'ਚ ਬੂਟ ਮੰਗਣ ਜਾ ਰਿਹਾ आहो कभी किसी के कमरे 'ਚ बनियान मंगन जा रहे बाकी गाड़ी जो है हमारी रेडी हो चुकी है ड्रीम ट्रैवल की। अब्दुल्ला साहब बैठ गए अंदर और आप लोग क्यों बाहर खड़े हैं भाई? हैं बैठो, चलो शाबाश, चलो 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 बैठो अंदर, चलो। अस्सलाम वालेकुम, ठीक हो? इन्हें खोलो ना ज़रा। वालेकुम सलाम। यार आपने जो रूम दिए थे ना, बाकी तो ठीक थे, बहुत अच्छे थे, लेकिन जो सर्विसेज वाईफाई वाली थी ना वो स्लो थी। वाईफाई पूरे हैरान की बंदे हम क्या करें। ओए होए लेकिन बाकी यार ड्रीम ट्रैवल जो है ना, वाकई अच्छा टूर करवा रही है अभी तक। लेकिन मैं जो रिव्यू है ना वो एंड पे दूंगा जब लाहौर पहुंचूंगा, ठीक है? हाँ वो तो बताएंगे ना। चलो यार बैठो सारे, चलो शाबाश, चलो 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 इनको बिठाते हैं और निकलते हैं। आज हमारी जो डेस्टिनेशन है वो है जनाब बाबूसर टॉप से होके फिर वापस आके शाम को हमने राफ्टिंग भी करनी है। क्या कहते हो? जी सर, चलो फिर अंदर जी सर, चलो अंदर। हाँ जी बॉयज, क्या हाल है, कैसे हो, ठीक हो? हाँ जी, सारे रेडी शेडी हो गए हैं आज तो माशाल्लाह से सारे चमक रहे हो। स्वाति नजर नहीं आ रहा, मैं बैठा। मेरा दोस्त किथे, मेरा दोस्त सर मनीब दा हालचाल नहीं नहीं, वो मेरा दोस्त किथे छुपया ਪਿੱਛੇ ਦੀ ਸੀਟ ਛੱਡ ਕੇ ਬਹਿ ਗਏ ਇਹ ਗੱਲ ਗਲਤ ਹੈ मतलब मैं ਇੱਥੇ ਬਣਾ ਸਟਾਰਟ ਉੱਥੇ ਬੰਦਾ ਬੈਠਾ ਹੋਇਆ ਹੈ ਜਿਹੜਾ संजू मनीब का हाल ही नहीं पूछा हाय तो करे। ओए किधर है किधर है किधर है? अस्सलाम वालेकुम। उल्टियाँ शुल्टियाँ ठीक हो गई हैं आपकी? ਇੱਥੇ ਹੁਣ हैं पक्की बात है? शापर पा ले जेब। पहले से फर्क है लेकिन पहले से आराम है। चलो इस भाई साहब को जो है ना उल्टियाँ लग जाती हैं, तो अभी आज पता नहीं क्या होगा, वो तो पहुँचते हैं फिर चलते हैं। उस्ताद जी की हाल चाल ने, ठीक हो रहा हैं? आज फिर गड्डी भजानी कि आराम नाल चलानी? ਅੱਜ ਆਰਾਮ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਚਲਾਣੀ, ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਜਿੱਦਾਂ ਦਾ ਰੋਡ ਹੈ, ਤੁਸੀਂ ਆਰਾਮ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਚਲਾਣੀ ਮੈਨੂੰ पता है। चलो बिस्मिल्लाह करें, निकलें तो पहुँचते हैं, फिर नाश्ता करते हैं, फिर आगे निकलते हैं। चलो जी। ओए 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 व्यू चेक करो यार, क्या बात है, क्या बात है, क्या बात है। अभी भाई हम लोग आके रुके हैं मूड रेस्टोरेंट के ऊपर, क्योंकि यहाँ पे अभी हम लोगों ने नाश्ता करना, नाश्ता करने के बाद फिर आगे चलेंगे, जाके बाबूसर टॉप पे अगला स्टॉप पे रुकेंगे। और ये आ गया ये देखो है मॉडल है, ये मॉडल चेक चेक चल चलो करते जाके नाश्ता, पे निकलते हैं। नाश्ते का टाइम हुआ जाता है, सारी आवाम बैठ गई है और नाश्ता भी लग रहा है। ये जनाब पूरी कमेंट की टीम जो है ना अभी नाश्ता करने के लिए रेडी है
और यहाँ पे नाश्ते में क्या क्या चीज़ें हैं, हलवा पूरी है, चने हैं, पराठे हैं और पता नहीं क्या क्या चीज़ें। अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है, ठीक हो? बाकी चलते हैं, पहले नाश्ता करते हैं, फिर आप लोगों से करते हैं ऑन द वे बात। अच्छा, तो हम लोग पहुंचे हैं बाबूसर टॉप और ये बंदा जो है ना, जो हमें लेके आया है, ये खुद पिक्चर खिंचवा कर जो है ना मेरे HRO को यूज़ कर रहा है और इसकी जो डिडक्शन होनी है ना वो हम जो है टूर के अंदर डालेंगे, वो मैं अकाउंट कर रहा हूँ। तो अभी जनाब HR के साथ डील ये हुई है कि इसका 1200 का जो टिकट है वो जिप लाइन का मैं दूंगा और व्लॉग जो है ना आगे जितना भी होगा बाबूसर टॉप का एंजॉय आपको जो है ना वो HR करवाएगा, क्योंकि मैं तो जिप लाइन ले नहीं रहा, मैं बैठा हूँ, तो ये जा रहा है, ये आपको करवाते हैं। चलो जी। So guys, let's see how is the experience. Let's see the. ये तो पकड़ सकते हैं ना, ये पकड़ो के हाथ चाहिए पकड़ो, हाथ छोड़ना नहीं सही है। वीडियो बनाना है, वाली स्किन इसके अंदर डलवा ले, दोनों आप भी नीचे बैठो, बीच पे डाल, बड़ा बट्टे वाला बना दो, बैठो यार। अंकल अंकल ध्यान से कीजिएगा, जूम कर ले। ये आवाज किसकी आ रही है? ये इसकी है, ये रोक की है, ये टांगे कांप रही है। नहीं हमारा कोई नहीं इतना वेट। पहुंच गए कितना डर पहुंच गए। ये बहुत दूरी। हाँ लो जी, जो हमारे बॉस है ना, जो हमारे बेसिक वीडियो बनाते हैं वो इस टाइम हमारे पास नहीं है, ठीक है, और हम कर रहे हैं इस टाइम किस जगह पे हैं? बाबूसर टॉप पे, ठीक है। ये हमारे बॉस ना पता नहीं गुम हो गए हैं शायद, वो जिसको हम कहते हैं ना जग्गू मदारी जो हमारी बेसिक क्लिक करते हैं वो गायब है, इसलिए क्लिक मुझे करना पड़ रहा है, ठीक है। ये देखो बाबूसर टॉप पे आए हुए हैं, यहाँ की ब्यूटी देख रहे हैं, बर्फ में घूम रहे हैं, व्यूज फोटो शूट, ये देखें, व्यू दिखाएं। ये सलमान साहब थे, ये हमारे इस टाइम ना फोटोग्राफर बने हुए थे। फोटोग्राफर यार, ये क्या कमाल की फोटो क्लिक करते हैं। अभी मजा आएगा ना भिड़ो। हेलो गाइस, हम पहुंच गए यहाँ पे और आपको दिखाते हैं एक बंदा जिससे कभी जिससे क्या बनता है, जिस अभी देखते हैं आपको दिखाते हैं कि ये बंदा कर क्या रहा है। कुर्बान भाई क्या बना रहे हैं आप? भालू बना रहे हैं क्या यार, सारा खराब कर रहे हो। कुर्बान में क्या बना रहे हैं? आपने मुंह बनाई तो खड़े हो गए, हम जैसे को पेट से लगा। क्या बना रहे हो? कुर्बान में क्या बना रहे यार हो? कैप तो दे दो, भालू क्या बना रहे हो, आप? भालू बना रहे, जग्गू मदारी। अच्छा जनाब, यहाँ पे जो है ना गर्मी वाला सीन शुरू हो गया है। चल भाई चल, इधर भाई गर्मी वाला सीन शुरू हो गया है। चल कुर्बान है। मुझको तुम माथा टेक गर्मी कहते हैं किसको, तुम मुझको गले लगा ये जनाब यहाँ पे जो है ना अभी फुल माहौल बना हुआ है और बाकी सब चल रहा है। और अभी तो रुको, क्लाइमैक्स अभी बाकी। चलो ये सही है, आने दो। हाँ, ये सही है भाई। तगड़ा। चलो मना के दे।
जब हम बाबूसर टॉप पे आए थे कोई पता नहीं था। अभी चेक करो। आहा अच्छा मेरे ख्याल में अब हमें निकलना चाहिए क्योंकि हम लोगों ने आगे जो है ग्राउंड में आया वहाँ चलते हैं, वहाँ पे जाकर क्रिकेट खेलनी है यार। चलो बैठो गाड़ी में, चलो सब लोग जल्दी जल्दी बैठो। चलो इनको लोड शोड करते हैं गाड़ी में, फिर निकलते हैं। चलो यार ओके बैठो। वेल यहाँ का सीन हमारा कंप्लीट हो गया। अभी हम निकलने लगे, पहुँचते हैं वहाँ पे जाके राफ्टिंग करेंगे। उसके अलावा फिर पहुँचेंगे शाम को होटल में जाके मिलते हैं आप लोगों को। अभी जो है सारे रेडी शेडी होके बैठ गए गाड़ी में और बाबूसर टॉप आप लोगों ने उम्मीद करता हूँ पसंद आया होगा, इंजॉय किया होगा और अभी निकलते हैं। अच्छा अभी हम नारायण में एंटर होने वाले थे लेकिन उससे पहले हमारे सामने आ गई बोटें। हम लोग करने लगे राफ्टिंग। हम लोगों से मुराद मैं तो नहीं कर रहा लेकिन बाकी लड़कों को मैं करवा रहा हूँ। इनको बिठाते हैं बोट में और हम जो है इनके क्लिप बनाते हैं। ये हमने बोटें उतरवा ली हैं, पहले ये रख के जा रहे थे तभी उतरवाई हैं। इनको करवाते हैं राफ्टिंग और फिर जो है आगे जाके जो भी सीन बनेगा खाने का बारबेक्यू का जो भी सीन होगा वो फिर आपके साथ चलेगा रात। क्योंकि आज का व्लॉग जो है ना मैंने लंबा चलाना है क्योंकि आज रात हम लोगों ने बोनफायर और इस तरह का सीन करने के लिए जो है ना काफ़ी इंतजाम किए हुए हैं। तो अभी बैठाते हैं इनको। यार जैकेटें पहनाओ, इनको जैकेटें पहनाओ और चलाओ। फिर इनको बिठाते हैं, फिर जो है ना करते हैं आपसे बात। A few moments later. एक बार फिर से जो है ना हम लोग फिर पहुंच गए हैं मून रेस्टोरेंट। आज रात का फिर हमारा खाना जो है वो यहाँ पे है। आप देख रहे हैं सर्दी बहुत ज़्यादा होगी यहाँ पे। जैकेट के साथ साथ जो है ना मेरा कौन से चैनल पे आएगा ये अभी हमें खुद नहीं पता, बना रहे हैं फिलहाल बना रहे हैं। जब बात मेरी ऐड लाजमी करना। हाँ चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें। थैंक यू बाकी जो है आइकन को दबाना ना भूलें। हाँ ठीक है थैंक यू भाई। देखो फैन मिल गया था यहाँ पे लेकिन चैनल हमारा नहीं चल रहा। मलक बेचारा जल रहा है, अंदर से जल गया। तो बाकी खाना आता है वो इनको खिलाते हैं, वो खिला के फिर हमने जा करना है बोनफायर करेंगे। फिर जो है ना आप लोगों से होती है मुलाकात। चलो जी। अच्छा तो खाना खा के वापस आ गए हैं और अभी जनाब हमारा प्लान बना है बोनफायर करने का। तो नीचे सेटअप लग चुका है, सारी टीम नीचे जा रही है, मैं भी चलता हूँ। जाके करते हैं बोनफायर, वहाँ पे थोड़ी देर बैठते हैं, शुगर वगैरह लगाते हैं, फिर आके सोएंगे क्योंकि थके हुए बड़े हैं। अभी पैराडोल खाइए तो पैराडोल खाना चाहिए कि थकावट थोड़ी कम हो जाती है। अभी चलते हैं अंदर। बाकी होटल का व्यू देखो आप, ये नीचे वाला एरिया है और ये लॉबी एरिया है, ठीक है। और बाकी नीचे चलते हैं, आपको बोनफायर भी दिखाते हैं। चलो जी। ये जनाब हमारा बाहर गाड़ियाँ शाड़ियाँ लगी हुई हैं और वो आग चल चुकी है। हम लोग भी पहुंच चुके हैं। स्पीकर वगैरह किधर है वो नहीं मंगवाया यार, हैं स्पीकर भी मंगवा लेना था ताकि जो है अपना सीन पार्ट यहाँ पे हम स्टार्ट कर सकें। अभी हमारा जो है बोनफायर यहाँ पे स्टार्ट होने वाला है, बल्कि हो चुका है और लोग भी अभी आ रहे हैं। सेटअप लग चुका है, ठीक है। तो जैसे ही वो आते हैं फिर अपना ज़रा शुगर मेला यहाँ लगाते हैं। शुगर मेला लगाने के बाद फिर जाके व्लॉग को एंड करके सोएंगे। क्या बात है, क्या बात है। वैसे रात के अंदर इतनी ठंड में ऐसी आग मिल जाए तो कमाल हो जाए यार। वैसे हैं वो आगे जाए टाइम पे, पूरा टाइम पे पहुंचे यार। आ जाओ इधर आ जाओ। असी हुण शुरू करन ही लग्या ते पहुंच गए। कैसे बंदे यार वैसे हैं। क्या वाह जी वाह, वाह जी वाह।
मलक साहब वहाँ पे लड़ रहे किसी के साथ, तुम मुझसे प्यार करती है कि नहीं वो देखो, शक्ल देखो, उठो यार। भाई मजा आया। हाँ जी, आ रहा है ना मजा फिर हैं। कहा था ना आज का व्लॉग बड़ा मजे का होने वाला है। अबे क्या मलक सा फुल जो है इस टाइम फॉर्म में खड़े और हमारा स्पीकर बंद हो गया। अभी इस स्पीकर को चार्ज करते हैं और फिर आगे कंटिन्यू करते हैं। 1 hour later. तो क्या भी पहुंचे रूम के अंदर और उम्मीद करता हूँ आपको व्लॉग पसंद आया होगा आज का। और आज के व्लॉग में यही बैन करने लगा। इंशाल्लाह मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज़।